आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ माय इवनिंग ब्लॉग। इसमें हम अपना स्नैक टाइम शेयर करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट एंड शेयर माय चैनल। आज इवनिंग स्नैक्स के लिए मेरा मन था कुछ स्पेशल बनाने का। मैंने देखे मखाने, तो मैंने 2 कप मखाने ड्राई रोस्ट होने के लिए रख दिए। मैंने यहाँ 2 कप मखाने ले लिए हैं कढ़ाई में और इसे ड्राई रोस्ट कर लिया है बिना घी के। मैं इन मखानों को बार बार हिलाती रहूँगी ताकि ये जले ना। मखानों को रोस्ट करते टाइप मेरे मन में आइडिया आया, क्यों ना मैं साथ चाय बना लूँ। तो यहाँ मैंने चाय के लिए अब गैस पर पतीला रख दिया है। मैं यहाँ पर 2 कप चाय बनाने के लिए 2 कप पानी लूँगी। सबसे पहले मैंने यहाँ पर 2 कप पानी ले लिया है। 2 कप पानी लेने के बाद मैंने ये पानी पतीले में डाल दिया है। मैंने लिए हैं नॉर्मल वाटर। दोनों गिलास मैंने पानी के पतीले में डाल दिए हैं। चाय बनाने के लिए मैंने लिया है सौंफ, लौंग, दालचीनी, मोटी इलायची। मेरे पास आज हरी इलायची ख़त्म थी तो मैंने वो नहीं ली, अदरवाइज़ मैं वो ज़रूर लेती हूँ। चाय बनाने के लिए मैंने एक स्पेशल इंग्रेडिएंट लिया है, मेरा फेवरेट, वो है अदरक। मैंने यहाँ पर अदरक को अच्छे से कूट लिया है। चाय का पानी अब अच्छे से उबल रहा है। इस उबलते पानी में मैं सारे मसाले इकट्ठे डाल दूँगी और इसे ढककर थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ दूँगी। वहाँ मैंने मखानों के लिए ड्राई रोस्ट कर लिए हैं कुछ मूँगफली के दाने। ये मैंने पम्पकिन सीड्स भी लिए हैं साथ। आप चाहें तो और भी चीज़ें डाल सकते हैं जैसे फ्लैक्स सीड्स, लेकिन गर्मी है इसलिए मैंने बस इतना ही मटेरियल लिया है। मूँगफली के दाने और पम्पकिन सीड्स को अच्छे से रोस्ट करके, ड्राई रोस्ट करके मैं एक स्टील की प्लेट में इन दोनों को निकाल दूँगी। हमारा चाय का पानी भी रेडी हो गया है। मसाले अच्छे से घुल गए हैं। अब मैंने यहाँ पे लिया है आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा दूध। आप चाहे तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग दूध ऐड कर सकते हैं। अब मैंने इसमें ऐड किया है थोड़ी शुगर। आप चाहे तो शक्कर या शुगर बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर दूध को भी उबाला आ गया है। मखाने के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा जीरा डाला है, साथ डालिए थोड़ी लाल मिर्च, हरी मिर्च, पेरी पेरी पाउडर भी मैंने ऐड किया है। इन सबको हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा घी या बटर ऐड कर सकते हैं। मैंने कुछ भी नहीं ऐड किया, मैं इसे ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। जो मखाने हमारे ड्राई रोस्ट होकर पहले से रेडी थे, अब मैंने उसमें थोड़े से मखाने इसमें ऐड कर दिए हैं ताकि एक नमकीन फ्लेवर आ सके। मैंने इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड किया है। ऊपर से अब मैं डालूँगी इसमें थोड़ी सी हल्दी ताकि इसका थोड़ा पीला रंग आ सके। ये हमारा चटपटा मखाना रेडी हो गया है। अब हम इसे एक सेपरेट बाउल में निकाल लेंगे। यहाँ मैंने मखाने को स्टील के बाउल में निकाल लिया है। इस मखाने में मैंने मूंगफली के दाने और पम्पकिन सीड्स ऐड किए हैं मसाले के साथ। अब मैं दूसरी तरह के मखाने बनाने लगी हूँ। यहाँ मैंने शक्कर ले ली है और थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से शक्कर को मिक्स कर लिया है। जो मेरे बाकी के बचे मखाने थे जो ड्राई रोस्ट हो चुके थे, अब मैं उन्हें ऐड कर लूँगी। याद रखें कि इस टाइम पर गैस स्टोव हमेशा बंद रहे। मखानों को ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लें ताकि शक्कर की कोटिंग एक एक मखाने पर हो जाए। हमने ये दूसरा फ्लेवर बनाया है मखाने का जो मीठा है। पहला फ्लेवर था चटपटा, अब हमने ये मीठा फ्लेवर बनाया है। इतनी देर में हमारे दूध जो चाय के लिए रखा था उसको भी प्रॉपर उबाला आ गया है। अब मैंने उसमें ऐड किया है चाय पत्ती को
तब तक हमारे ये दोनों मखाने तैयार हो गए हैं, चटपटा मखाना और मीठा मखाना। चाय पत्ती डालने के बाद चाय को उबाला आ गया है। अब मैं इसे छानकर दोनों कप में डाल लूँगी। यहाँ हमारे इवनिंग स्नैक्स बिल्कुल रेडी है। होप यू एन्जॉय इट।